क्या आप जानते हैं आजकल घर की ऊपर वाली दीवारों पर स्ट्रेच सीलिंग भी की जाती है। ये सीलिंग इतनी मजबूत होती है जिस पर एक इंसान लटक भी जाए तो भी ये नहीं टूटती और ये पूरी तरह वाटर प्रूफ होती है, इसीलिए कई बार इनमें पानी भी भर जाता है। ऐसी सीलिंग लगाने पर छत के लीक होने पर भी पानी नीचे नहीं गिरता और सामान का नुकसान होने से बच जाता है। और बाद में सीलिंग से पानी निकालने के लिए इसमें छेद करना पड़ता है। आजकल इस तरह की स्ट्रेचिंग सीलिंग की वजह से छतों पर सुंदर सुंदर डिजाइन बनाए जाते हैं। और ये देखिए दोस्तों, जब सड़कें पुरानी हो जाती है और उनको तोड़कर नई सड़कें बनानी होती है तो कुछ ऐसी मशीनों को सड़कों पर चलाया जाता है। ये मशीन लगातार चलते हुए पूरी सड़क को तोड़ देती है। और तो जब पुराने तरीके से छतों पर पुट्टी लगाई जाती है तो इंसानों का कुछ ये हाल होता है। इसीलिए आजकल कुछ ऐसी मशीनें आ गई हैं जो स्प्रे मारकर 10 दिन का काम एक दिन में